क्या कोई जानवर शेर और सांप दोनों को चुनौती दे सकता है? आज के एनिमल सीरीज में हम बात कर रहे हैं रेटेल की, जिसे हनी बैजर भी कहते हैं। यह छोटा सा जानवर इतना निडर है कि शेर के झुंड से भी भिड़ जाता है और जहरीले सांप को भी आसानी से मार देता है। इसकी त्वचा इतनी मोटी और लचीली होती है कि जहरीले डंक या नाखून भी ज्यादा असर नहीं कर पाते। शहद के छत्ते पर हमला करने के लिए यह मधुमक्खियों के डंक तक झेल लेता है। इसे दुनिया का सबसे निडर जानवर कहा जाता है और गिनीज बुक ऑफ वर्ल्ड रिकॉर्ड्स में भी इसका नाम दर्ज है। छोटा आकार लेकिन दिल बहुत बड़ा, यही है असली रिटेल।